तो दोस्तों आज मैंने अपना गेमिंग सेटअप जो है वो कंप्लीट कर लिया है। हालांकि मैं ये वीडियो सिर्फ कीबोर्ड एंड माउस के लिए बना रहा हूँ, बट नेक्स्ट वीडियो में मैं अपना पूरा गेमिंग सेटअप जो है, मतलब अपना कोई स्टूडियो वूडियो है नहीं, बस ये छोटा सा मतलब एक कंप्यूटर मैंने गेमिंग के लिए या फिर अपने ये प्रोग्रामिंग के लिए एंड अपने वीडियो एडिटिंग के लिए बनाया हुआ है। तो और काफ़ी मुझे अपने हिसाब से सेटअप सही लग रहा है, तो शायद वो आपको भी हेल्पफुल होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं उसको इंक्लूड कर लूँगा, लेकिन फिलहाल मुझे कीबोर्ड एंड माउस पे वीडियो बनाना है। और आज जो मैं कीबोर्ड बात करने वाला हूँ वो यूट्यूब पे दोस्तों बहुत कम लोगों ने इसके ऊपर रिव्यूज़ एंड अनबॉक्सिंग का कुछ वीडियोस जो है वो अवेलेबल है, एंड माउस ऑलरेडी पॉपुलर है। तो आज हम बात करने वाले हैं क्वांटम के QHM9800 की। और ये बेस्ट बजट मैकेनिकल कीबोर्ड होगा इस प्राइस रेंज के हिसाब से, एंड इसके कुछ ड्रॉबैक्स भी है, लेकिन वो बाद में बात कर लेंगे वीडियो के अंदर। एंड इसके साथ हम बात करने वाले हैं HP के M260 की। ये भी गेमिंग माउस जो है वो बजट का ही है, अप्रोक्स 500 और ये 1500। तो कुछ 2000 के अंदर मैंने अपना कीबोर्ड माउस का ये जो कॉम्बो है वो परचेज़ किया था फ्लिपकार्ट से। दोनों चीज़ें अमेजोन पे भी अवेलेबल है, लेकिन हाँ फिलहाल ये जो चीज़ है QHM का कीबोर्ड, मैकेनिकल कीबोर्ड, जो अभी तक इसके प्राइस रेंज में किसी ने भी नहीं दिया है, वो अवेलेबल नहीं है, वो आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है। इवन इसकी जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पे भी अवेलेबल नहीं है, और वो भी सारी मैं डिटेल्स इस वीडियो के अंदर आपको दे दूंगा। तो चलिए फटाफट से इसका करते हैं अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। तो चलिए सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं कीबोर्ड को, और इसको अनबॉक्स करेंगे वही हमारे पुराने चप्पू के साथ। चलिए पहले इसको कट करते हैं बॉक्स को, एंड कट करने के बाद कुछ इस तरीके से हमें बॉक्स देखने को मिलता है। काफ़ी हनी कॉम का एक डिज़ाइन दिया गया और काफ़ी सिंपल लुक है बॉक्स का। पीछे की साइड पे यहाँ पे दोस्तों इसके कुछ प्राइसिंग डिटेल एंड फीचर्स को मेंशन किया है, जैसे कि मैकेनिकल की, RGB लाइटिंग के मोड्स, एंड यहाँ पे रुपी का सिंबल दिया गया। और ये हैवी ड्यूटी कीबोर्ड है सच में हैवी है। देन दिस इज़ अवर कीबोर्ड। यहाँ पे फीडबैक का एक कार्ड दिया गया है। तो ये है हमारा कीबोर्ड, एंड फर्स्ट इंप्रेशन में दोस्तों काफ़ी सिंपल सा डिज़ाइन है कीबोर्ड का। कोई फैंसी इसके कटआउट्स या फिर ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे इसके जो कीज़ है वो भी काफ़ी सही है। पीछे की साइड पे यहाँ पे हमारे बैक सपोर्ट्स जो है वो स्टैंड के दिए गए हैं, एंड इसका जो ड्यूरेबिलिटी वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। जो मैंने ड्रॉबैक की बात करी थी वो पहला ड्रॉबैक, ये जो आप देख रहे हो ये USB एंड वायर, ये दोनों ही ब्रेडेड नहीं है। आज का दूसरा अनबॉक्सिंग हमारा गेमिंग माउस M260। चलिए इसको भी करते हैं कट, एंड कट करने के बाद इसको करते हैं ओपन। तो यहाँ पे बॉक्स के अंदर सिर्फ माउस एंड उसके कुछ कार्ड्स दिख रहे हैं। तो ये है हमारा माउस। चलिए इसको रखते हैं साइड पे, एंड यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स मैनुअल्स दिए हैं। नाउ लेट्स डायरेक्टली गेट बैक टू आवर माउस। तो ये है हमारा माउस। यहाँ पे बटन्स यहाँ पे साइड पे दो दिए गए हैं। ऊपर की साइड पे एक बटन है, नीचे ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे RGB है। तो ये कंटिन्यूसली चालू रहेगा, ये बंद नहीं होता है। ये एक इसका ड्रॉबैक बोल सकते हैं। और इसमें भी वायर जो है वो ब्रेडेड नहीं है, एक्स्ट्रा कोई लेयर या फिर सेफ्टी का कवर इसके ऊपर नहीं दिया है। और ये भी नॉर्मल USB प्लग ही है, गोल्ड प्लेटेड नहीं है। चलिए सेटअप करते हैं हमारे कीबोर्ड एंड माउस को। तो हो चुका है हमारा सेटअप। तो रात के अंदर कुछ इस तरीके से दिखेगा आपका कीबोर्ड माउस का कॉम्बो। तो जैसे मैंने बताया दोस्तों, कीबोर्ड काफ़ी सिंपल एंड एलिगेंट बना है। यहाँ पे ये आप देख रहे हो, ये जो कीज़ जो आप देख रहे हो वो डायनेमिक लाइटेड नहीं है, फिक्स्ड स्टैटिक लाइटेड है। एंड यहाँ पे जो माउस है वो भी RGB कंटिन्यूसली चलता है। सबसे पहले बात करते हैं कीबोर्ड की। तो कीबोर्ड आप उठाने के साथ ही आपको पता चल जाएगा कि ये काफ़ी हैवी वेट है। यहाँ पे 3 हमें इंडिकेटर्स दिए गए हैं, नम लॉक का, कैप्स लॉक का, एंड विंडोज़ की को लॉक करने का। देन इसके जो आप ये स्विचेस देख रहे हो ये टोटली मैकेनिकल इंजीनियर्ड स्विचेस है, एंड ये बहुत अच्छे से वर्क करते हैं। लाइटिंग भी, ये बैकलिट जो है वो कीज़ बैकलिट है, मतलब ये कीज़ ही सिर्फ ब्राइट करेगी, एंड ये आप क्लिक्स महसूस कर सकते हो।
तो कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं है। इसका जो बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी सही है। 1500 की प्राइस रेंज में दोस्तों इतनी अच्छी बिल्ड क्वालिटी देना मतलब हैट्स ऑफ टू दिस क्वांटम कंपनी। यहाँ पे ये जो कीज़ है ये प्लस पॉइंट, इसको आप आसानी से निकाल सकते हो, बहुत सिंपल है। और इसको रिप्लेस भी कर सकते हो दूसरी कीज़ के साथ। ये देखिए, तो मैं दूसरी कीज़ भी निकाल रहा हूँ। कोई इसमें बड़ा लॉजिक नहीं है या फिर इसका कोई फिटिंग करने का कोई कॉम्प्लेक्स थ्योरी नहीं है। आप आसानी से इसको निकाल सकते हो और फिट भी कर सकते हो। तो ये भी मुझे बहुत पसंद आया इस कीबोर्ड के अंदर। तो ये 200-1500 की प्राइस रेंज में ये सब देना मतलब बहुत बड़ी बात है। चलिए बात करते हैं माउस की। तो माउस में यहाँ पे जैसे बताया साइड पे 2 बटन्स दिए गए। यहाँ पे स्क्रॉलिंग थोड़ा मतलब ये माउस का जो बिल्ड क्वालिटी है उसमें मुझे 19-20 लग रहा है, ठीक ठाक है, इतना कुछ ज़्यादा नहीं है। एंड क्लिक्स दोस्तों बहुत मतलब मैं साइलेंट तो नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ काफ़ी नॉइजी नहीं है इतनी। और यहाँ पे ये स्क्रॉल मुझे लग रहा है कि आगे जाने के बाद या फिर 3-4 महीने के बाद ये ख़राब हो जाएगा। चलिए अब करते हैं कुछ हमारे टाइपिंग का टेस्ट कि टाइपिंग करने में कितना मज़ा आता है इस पर। एंड यकीन मानिए आई एम टोटली इन लव विद दिस कीबोर्ड एंड टाइपिंग। मतलब मैं पहले इतना टाइपिंग नहीं करता था, अब कुछ भी मतलब टाइपिंग करते रहता हूँ, मज़ा आ रहा है इसके अंदर। टेस्ट करते हैं हमारे मल्टी की रजिस्ट्रेशन को। तो यहाँ पे ये भी एक मैंने कहीं पे सुना था कि या फिर इसको मेंशन किया गया था। देखिए ये एक साथ 7-8 कीज़ को भी रजिस्टर कर रहा है अगेन या। तो दोस्तों ये भी एक प्लस पॉइंट है कि ये कीबोर्ड एक साथ रजिस्टर कर सकता है। गेमिंग में आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो जैसे मैंने गेमिंग की बात करी तो गेमिंग में बहुत ही मतलब ये आपको कंफर्टेबल फील होगा, लेग्स कहीं पे नहीं महसूस हो रहे एंड माउस का भी बटन्स क्लिकिंग एवरीथिंग इज़ वर्किंग फाइन। तो देयर इज़ 100% रिकमेंडेशन फॉर माई साइड। अब इसके जो लाइटिंग मोड्स है वो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे दोस्तों टोटल हमारे पास 10 या 11 लाइटिंग मोड्स है। और जैसे मैंने बताया था कि ये जो सारी कीज़ है वो स्टैटिक लाइटिंग जो है उसके ऊपर वर्क करती है, कोई डायनेमिक नहीं है। ऐसा नहीं है मतलब आप कोई भी लाइटिंग किसी भी कीज़ के ऊपर लेयर पे चला सकते हो। ये हॉरिजॉन्टल जो रोज़ है उसके अंदर फिक्स लाइटिंग दी गई है। तो मेरे हिसाब से जिनको कम लाइटिंग्स चाहिए, मतलब सिर्फ यूज़ करने के लिए लाइटिंग चाहिए, उनको बहुत पसंद आएगा। ये इतना ब्राइट नहीं है नाइट को एंड ये आप एम्बियंस नहीं क्रिएट कर सकते हो इसके थ्रू। तो इसको ध्यान में रखना। मेरे लिए बहुत ही परफेक्ट कीबोर्ड है लाइटिंग के हिसाब से भी। तो ये था मेरा अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू कीबोर्ड एंड माउस का। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है दोस्तों को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए एंड इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिए। एंड मेरे दोनों जो यूट्यूब के चैनल के अलावा जो पेजेस है उसको फॉलो कर दीजिए। दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड कीप शेयरिंग एंड टेक केयर। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में।